أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا سورہ احزاب کی یہ چند آیات کی تلاوت کی گئی ہے جن میں سیرت نبوی سے تعلق رکھنے والے ایک واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے کسی مومن مرد کے لیے اور کسی مومن عورت کے لیے گنجائش نہیں ہے جب اللہ اور اس کا رسول کوئی امر طے کر دے, کوئی فیصلہ کر دے ان کے بارے میں, تو ان کے لیے پھر اپنے معاملے میں اختیار نہیں بچتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی دوسرا معاملہ اختیار کریں, پھر وہ اپنی رائے اپنی عقل لگائیں, یہ گنجائش نہیں ہے جب اللہ اور اس کا رسول کوئی معاملہ طے فرما دے تو. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا, فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا, تو وہ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑ گیا. اس میں ایک واقعہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا بیٹا بنایا تھا. زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ اصلاً تو آزاد تھے, لیکن کسی نے ان کو غلام بنا لیا, چرا کر اغوا کر کے اور بیچ دیا. پھر وہ ہوتے ہوتے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی ہے, خریدا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی سے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو پھر حضور کو ہدیہ کر دیا تھا, زید بن حارثہ کو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد فرما دیا, آزاد فرما دیا, اور یہ شروع میں مسلمان ہونے والے ہیں. زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل چند, جو حضرت خدیجہ, حضرت علی, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلال حبشی, انہیں میں چند 10-15 لوگوں میں جو شروع میں مسلمان ہوئے, اس میں زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو کہا جاتا ہے کہ غلاموں میں سب سے پہلے مسلمان ہونے والے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلکہ ان کا نام اور پہلے آتا ہے, زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو آپ نے ان کو اپنا بیٹا بنا لیا, پھر
अपना बेटा बना लिया कि मेरा बेटा है, ऐलान कर दिया बाकायदा, और आप उनसे इंतहाई मोहब्बत करते थे। इंतहाई उसकी वजह ये हुई कि इनके घर वालों को पता चल गया था कि वो वहाँ है हमारा बेटा, फिर आ गए इनके चचा वगैरह लेने के लिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे ये, तो बातचीत की आपसे कि ये तो हमारा बेटा है, किसी ने इनको ग़ुलाम बना लिया। तो कहा ठीक है, तुम ले जा सकते हो, ले जा सकते हो, तुम उसी से पूछ लो। तो ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से जब उन्होंने बातचीत की तो उन्होंने कहा कि हम तो नहीं जाएंगे, इन्हीं के हैं हम तो, और इनसे हमने वो बातें देखी हैं, और मेरी ज़िंदगी जो बन गई है ईमान के ज़रिए से, अब आपका हमारा ख़ानदान तो वही है और आपसे ताल्लुक़ भी रहेगा। जो मेरे वालिद हैं वो मेरे वालिद हैं, जो मेरे चचा हैं वो मेरे चचा हैं, लेकिन हम रहेंगे इन्हीं के पास। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फिर कहा कि ये देखिए मुझे ऐसा चुन रहा है तो मैं ऐलान करता हूँ कि ये मेरा बेटा है। तो आपने उनको अपना मुंह बोला बेटा बना लिया था। ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला वो नहीं गए अपने घर वालों के साथ, मिल गए थे लेकिन गए नहीं। फिर अल्लाह ताला को ये रस्म तोड़वाने की, मुंह बोले बेटे की रस्म को ख़त्म करना था। मुंह बोले बेटे ऐसे हो जाते थे जैसे अपना सगा बेटा है, सगे बेटे के अहकाम प्रॉपर्टी में भी हिस्सा मिलता है, सगे बेटे से की बीवी से जैसे अपने सगे बेटे की बीवी से निकाह नहीं कर सकते अगरचे उसने तलाक दे दी हो, तो ऐसे ही अपने मुंह बोले बेटे की बीवी से भी शादी नहीं कर सकते थे। ज़माना जाहिलियत में ऐसा था। अल्लाह ताला को ये रस्म बातिल करना थी कि मुंह बोले बेटे अलग होते हैं, अपने जो सुलभी बेटे होते हैं वो अलग होते हैं, दोनों का हुक्म एक नहीं है। मुंह बोले बेटे की कोई हैसियत नहीं है, बेटा नहीं बनेगा वो, अगरचे प्यार मोहब्बत रहेगी लेकिन अहकाम वो नहीं रहेंगे। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने ये इंतज़ाम फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इशारा हुआ कि इनकी शादी अपनी फूफीजाद बहन से करवाओ, ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, कुरैशी ख़ानदान की आपकी फूफीजाद बहन। तो ज़ैद बिन हारिसा की शादी उनसे करवाने का अल्लाह ताला ने इशारा दिया। तो आपने पैगाम दिया ज़ैनब को कि ज़ैनब, ज़ैद बिन हारिसा जो वो हैं हमारे बेटे, उनसे शादी करना है तुम्हें, अल्लाह ताला की तरफ से इशारा है। तो उन्होंने कुछ पसो पेश किया तो उसी पर ही आयत नाज़िल हुई, किसी मोमिन मर्द के लिए और किसी मोमिन खातून के लिए गुंजाइश नहीं है जब अल्लाह और उसका रसूल कोई बात तय कर दे कि फिर उनको कोई इख्तियार बचे, और जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी कर देगा वो खुली हुई गुमराही में पड़ जाएगा। तो हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फ़ौरन तैयार हो गई कि अल्लाह ताला का हुक्म ये है तो फिर मैं भी तैयार हूँ। आप मेरे लिए पसंद कर रहे हैं, वो काले थे ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और वो ग़ुलाम भी थे और उनका ख़ानदान भी कुरैशी नहीं था, किसी दूसरे ख़ानदान से थे और ग़ुलाम बन गए थे बेचारे। ये तो कुरैशी ख़ानदान की बहुत ऊंची और ख़ूबसूरत खातून थी, तो उनको नागवार हो रहा था, तो उसी नागवारी की वजह से ये आयतें नाजिल हुई। तो फिर उन्होंने बिल्कुल शरह सदर होके कह दिया कि जब अल्लाह ताला को मंजूर है और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम दे रहे हैं ज़ैद बिन हारिसा से, तो फिर हम भी निकाह के लिए तैयार। निकाह हो गया अल्लाह ताला के हुक्म से। फिर लेकिन अल्लाह ताला को जो मंजूर था वो ये था कि अब निकाह होने के बाद तलाक होगी ज़ैद बिन हारिसा की, तो बनी नहीं दोनों में, जो ऊंच नीच थी, जो ख़ानदानी फ़र्क था, जो तो दोनों में खटपट होती थी और बहस होती थी। तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा आके शिकायत करते थे, वो तो हमारे साथ ऐसा सुलूक करती हैं, वो ये मेरी बात नहीं मानती है। तो आगे की आयतों में उसकी तरफ इशारा है,
आप इज़ तक़ूलु लिल्लज़ी अनअमा अल्लाहु अलैहि, और आप कहते थे उस शख्स से जिस पर अल्लाह ने इनाम किया है और जिस पर तुमने इनाम किया है, मतलब ज़ैद बिन हारिसा, कि अमसिक अलैका ज़ौजका, अपनी बीवी को तलाक ना दो, वत्तक़िल्लाह, और डरो अल्लाह ताला से, निभा करके रखो, तलाक मत दो। यूँ कहते थे आप अपने से जिस पर इनाम किया, मतलब जिसको आज़ाद कर दिया था आपने, और अल्लाह ने इनाम किया मतलब उनको आपका चहीता बना दिया, और आप अपने दिल में छुपाते थे, मल्लाहु मुब्दीही, जिसको अल्लाह ताला जाहिर करने वाला था, व तख्शन्नास, और लोगों से डरते थे आप, वल्लाहु अहक्कु अन तख्शा, हालाँकि अल्लाह ताला ज़्यादा मुस्तहिक है कि आप उससे डरें। हज़रत आयशा फरमाती है कि अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान में कोई आयत छुपाते तो किसको छुपाते, क्योंकि तो इसमें अल्लाह ताला ने अपने नबी को मतलब किताब फरमाया कि आप ज़ैद से यूँ कहते थे रोक करके रखो, तलाक मत दो, और आप छुपाते थे उस बात को जिसको अल्लाह ज़ाहिर करने वाला था। अल्लाह ताला ने इशारा कर दिया था तलाक़ होगी, तलाक़ होगी, ज़ैद नहीं भेगी उनकी, तो फिर तुम यूँ क्यों कहते थे मत तलाक दो, जब अल्लाह ने कह दिया था तलाक़ होना है इनकी, तो आप उनसे यूँ क्यों कहते थे? यूँ इसलिए कहते थे कि लोग क्या कहेंगे कि अपने बेटे से कहा तलाक़ दे दो और फिर उसकी बीवी से तक निकाह कर लिया इद्दत गुजर जाने के बाद, ये तो बहुत बुरा किया इन्होंने, तो आपको यूँ ऐसा एहसास होता था लोग क्या कहेंगे। तो वही अल्लाह ताला ने कहा आप लोगों से डरते थे, अल्लाह ताला को मंजूर था ये रस्म तुड़वाना, तो उसमें क्या बात थी, आप कहते ना कि हाँ तलाक हो जाएगी तो होगी तलाक, लेकिन आप नहीं कहते थे। तो फिर आखिर ये हुआ कि तलाक हो गई, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा से तलाक़ हो गई ज़ैनब बिन जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, अल्लाह की तरफ से यही तय था। और फिर उसमें जब इद्दत गुज़र गई हज़रत ज़ैद से उनकी, फलम्मा क़दा ज़ैदुम मिन्हा, जब ज़ैद ने वतरन उनसे ज़रूरत पूरी कर ली और तलाक़ दे दी, फिर ज़रूरत पूरी करके ज़व्वजना कहा, तो हमने फिर ज़ैनब का निकाह तुमसे करा दिया। फिर इद्दत गुज़र गई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इशारा था अल्लाह की तरफ से कि निकाह तुम्हें करना है फिर उसी खातून से, और आपकी भूबी ज़ात बहन भी थी, तो आपने पैगाम भेजा फिर हज़रत ज़ैद ज़ैनब बिन्त जहश को, और ज़ैद ही को भेजा, इद्दत गुज़र गई तो अब ये तो अजनबी हो गए थे कि जाओ पैगाम दो अब मेरे लिए ज़ैनब को, तो ये गए तो देख नहीं सके उनकी तरफ, और बहुत अजमत की निगाह हो गई कि हुज़ूर पैगाम दे रहे हैं इस खातून को जो अभी मेरी बीवी थी, तो दूसरी तरफ मुंह करके बोले ज़ैनब, उधर गए नहीं दूसरी तरफ फिर करके, ज़ैनब हुज़ूर तुम्हें पैगाम दे रहे हैं अपने लिए निकाह का, तो ज़ैनब कहने लगी मैं मशवरा करूँगी अल्लाह ताला से, मतलब इस्तिखारा वगैरह करूँगी। तो फिर ये आयत उस पर भी कही जाती है उमा कान अली मोमिन वला मोमिनतिन, कि जब अल्लाह किसी मोमिन मर्द के लिए और किसी मोमिन औरत के लिए तय कर दे एक बात, तो उनको गुंजाइश नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से है, अब इसमें मशवरा करने की और सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला ने निकाह कर दिया तो अल्लाह ताला ने निकाह करवाया। तो सारी औरतों पर फख्र करती थी ज़ैनब बिन्त जहश कि मेरा निकाह आसमान से अल्लाह ताला ने करवाया है और तुम सबका निकाह तो दुनिया में हुआ है, ज़व्वजना का कुरान में हमने तुम्हारा निकाह ज़ैनब से कर दिया, लिकै ला यकूना अलल मुमिनीन हरज, ताकि मोमिनों पर हरज ना हो अपने मुंह बोले बेटों की बीवी से शादी करने में जबकि वो तलाक दे दें, रस्म ख़त्म हो गई, मुंह बोले बेटे की वो हैसियत नहीं है जो बेटे की हैसियत से, उसकी मुतल्लका से तलाक दे दे वो तो वो उसकी इद्दत गुजर जाए, उससे शादी की जा सकती है, जाहिलियत की आदत ख़त्म, अपने बेटे होते हैं, मुंह बोले बेटे वो अलग होते हैं, प्रॉपर्टी में भी उनका कोई हिस्सा नहीं है, अगरचे हिंदुस्तान की गवर्नमेंट का ये कानून है कि प्रॉपर्टी में हिस्सा होगा उसका मुंह बोले बेटे का, लेकिन इस्लामी शरीयत कहती है कि मुंह बोले बेटे का उसमें प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं है, और अगर किसी के बेटा नहीं था उसने एक को बेटा बना लिया तो अब वो इस्लामी शरीयत के अतबार से वो बेटा नहीं है।
अगरचे ये तो जायज़ है कि आप रख लें किसी को, अपने भतीजे को, अपने भांजे को, या किसी को भी रख लें और उसको प्यार वैसा ही दें बेटे की तरीके से, उसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन वो हुक्म वो नहीं होगा, हुक्म वो नहीं होगा का मतलब प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं होगा, या उसके जो अहकाम है वो नाफिज नहीं होंगे। रहने सहने में, प्यार देने में कोई हरज नहीं है। तो फिर अगर उसका इंतकाल हो जाता है उस आदमी का, तो इसका प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं होगा। अगर कोई उसका बेटा नहीं था तो फिर जो उसकी जायदाद है वो किसको मिलती है? अगर उसका करीबी है, उसका बाप है, तो बाप को मिलेगी। बाप नहीं है तो ये बेटा तो है नहीं, भाई को मिलेगी, भाइयों को, इसको नहीं मिलेगी। फिर इसमें एक गुंजाइश है कि वो वसीयत कर सकते हैं। वसीयत करने की गुंजाइश है शरीयत में कि अपने माल का एक तिहाई हिस्से में वसीयत करने की, कि जिनका शरीयत ने मीरास में हक नहीं रखा है और कोई आदमी चाहता है अपनी तरफ से देना, तो फिर उसके लिए उसको अपने माल में एक तिहाई हिस्से में, जैसे 3 लाख हैं उसके पास तो एक तिहाई होता है 1 लाख, तो 1 लाख तक की वो वसीयत कर सकता है कि ये मेरे इसको मिलेगा जिसको मैंने अपने घर में रखा था। तो उसको ये ऐसे ऐसे गुंजाइश है शरीयत में, लेकिन इस जो कानून है वो गलत है कि उसको ज़बरदस्ती दिलवाया जाएगा, वो इस्लाम कबूल नहीं करता है। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व ताला ने ये रस्म तोड़ दी इसके ज़रिए से, इस वाक़े के ज़रिए से। और इसके ज़िम्न में कि किसी मोमिन मर्द को किसी मोमिन औरत के लिए, मोमिन मर्द के लिए गुंजाइश नहीं है कि जब अल्लाह और उसका रसूल तय कर दे तो उनको इख्तियार नहीं है। इसमें एक और वाक़िया बयान किया है मुफस्सिरीन ने, जैसा उसका ताल्लुक़ है कुछ, अगरचे किसी रिवायत में इस वाक़े के बारे में नहीं आया है कि ये आयत उस वक्त के बारे में नाजिल हुई है, लेकिन एक किताब में आया है बस। वो वाक़िया क्या है कि एक जुलेबी एक काले थे, काले साहबी, खूबसूरत नहीं थे, उनको औरत नहीं मिल रही थी कोई शादी के लिए। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जाओ फुला घर में जाओ और मेरा नाम लो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा है और मैं तुम्हारी बेटी को पैगाम देना चाहता हूँ। तो वो गए जुलैबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो उसने कहा उसके वालिद ने कहा जब ये सुना कि किसके लिए, कि मेरे लिए पैगाम दे रहे हैं, वो समझे हुजूर पैगाम दे रहे हैं, यूँ कहा वो समझे हुजूर के लिए, तो बहुत खुश हो गए हो कि हुजूर से तो निकाह कर देंगे। तो कहा नहीं, वो हुजूर मेरा निकाह करवाना चाहते हैं तुम्हारी बेटी से। तो फिर कहा कि मैं उसकी अम्मा से मशवरा करता हूँ, अम्मा से मशवरा करूँगा। तो फिर इतने में अंदर से उस औरत ने सुना, तो जिसका पैगाम था उसकी बेटी ने, उनकी बेटी ने, उन साहबी की बेटी ने, तो वो कहने लगी, वो अक्लमंद थी, अल्लाह ताला ने उसको ईमान दिया था, वो कहने लगी कि इनको तो तामुल हो रहा था, उसकी माँ कहने लगी ओहो हुजूर को जुलेबी मिले हमारी बेटी के लिए, जुलेबी इतने काले हैं, इनका कोई मकाम नहीं है, हमने उसको नहीं दी, हमने उसको नहीं दी, मतलब बड़ी खातून थी खूबसूरत, तो उससे शादी नहीं की, वहाँ से पैगाम आया था, अब इससे कर दें। तो ऐसे कहने लगी, तो अंदर से वो लड़की बोली तुम्हें कुछ अक्ल भी है, मतलब उसने अपने अदब के साथ कहा होगा कि अब्बा जान अम्मा जान ये किसकी तरफ से पैगाम आ रहा है, जुलैबीब को ना देखो, जुलैबीब को कौन भेज रहे हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज रहे हैं जुलैबीब को, तो आप मेरे लिए ही तो देख रहे हैं कि मेरा मुस्तकबिल तारीख हो जाएगा, हुज़ूर जब कह रहे हैं हुज़ूर ने भेजा है तो हुज़ूर से बढ़कर मेरे ऊपर शफ़क़त करने वाला कोई नहीं है, आप भी नहीं है ना आप हैं, तो मैं मुझे मंजूर है। तो फिर वो राज़ी हो गए दोनों माँ बाप, उन्होंने अपनी बेटी का ईमानी जज्बा देखा तो कहा कि हुजूर वाकई ये रिश्ता हुजूर ने भेजा है, तो हुजूर का रद्द करना हुआ ना ये कैसे है। तो किसी मोमिन मर्द के लिए, किसी मोमिन एक किताब में है कि उनके बारे में भी आयत मुंतबिक होती है, या हाँ इस तरह से है कि उस औरत ने, उस लड़की ने ये आयत पढ़ी, कि ये आयत नहीं सुनी है कि जब अल्लाह और उसका रसूल फैसला कर दे तो गुंजाइश नहीं बचती है। तो फिर बहरहाल निकाह हो गया, हज़रत जुलैबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से उस लड़की का निकाह हो गया। और थोड़े ही दिनों के बाद फिर क्या हुआ कि जंग हुई, जंग में हज़रत जुलैबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए और वो शहीद हो गए,
शहीद हो गए। जब वहाँ से जंग ख़त्म हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि हमारे शहदा को देखो कौन कौन शहीद हुआ कौन कौन नहीं। तो कहने लगे फ़लाँ शहीद हो गए, यहाँ वो भी नज़र नहीं आ रहे, फ़लाँ शहीद हो गए, यहाँ फ़लाँ शहीद हो गए। गालिबन ओहद की जंग थी या और कोई। तो फिर कहने लगे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और देखो और कौन नहीं है। तो सहाबा कहने लगे कि बस और तो सब लोग हैं। तो फिर हुज़ूर ने कहा नहीं नहीं तुम्हें वो नज़र नहीं आ रहे हैं, उनके न होने का एहसास नहीं है, मैं तो जुलैबीब को भी नहीं पा रहा हूँ, जुलैबीब वो भी तो शहीद हो गए, देखो देखो उनको, तो मेरी नज़र में उनकी कोई इज्जत नहीं है, मैं जानता हूँ कि वो कितने अल्लाह के यहाँ कितना मकाम रखते हैं। फिर सहाबा ने तलाश किया तो जुलैबीब कई लोगों को कत्ल करके अकेले पड़े हुए थे और आसपास कई मुशरिकीन वो मकतूल थे। तो आपने फिर फरमाया जब देखा कि देखो वो खुद शहीद नहीं हुए जब तक कि इतने लोगों को नहीं मार दिया, इतने लोगों को उन्होंने जहन्नम रसीद अल्लाह के हुक्म से किया और फिर अल्लाह ताला ने उनको शहादत से नवाजा। फिर हुजूर ने अपने हाथ में उनको तकिया दिया और अपने हाथ से उनको कब्र में उतारा और आपने बड़ी तारीफ की उनकी कि अल्लाह के यहाँ इनका बड़ा मकाम है और उनको बड़ा अल्लाह तबारक व तआला रुतबा दिया। आपने खुद अपने हाथ से उनको कब्र में उतारा। फिर आता है कि जैसे ही इज्जत गुजर गई उनकी, उस खातून की जिनसे इनका निकाह हुआ था, अब तो पूरे मदीने में इनकी जो है हैसियत ऐसी हो गई कि बड़े बड़े लोग पैगाम देने लगे, इनसे ज़्यादा यानी पैगाम किसी खातून के नहीं आए। अच्छे अच्छे रईसों ने, अच्छे अच्छे मालदारों ने पैगाम दिया कि हम करेंगे हम करेंगे। अल्लाह ताला ने वो इज्जत दे दी उनको, हुजूर की बात मानी तो फिर पैगाम पर पैगाम आ गए और फिर वो खातून का मुकद्दर चमक गया। तो बहरहाल अल्लाह और उसका रसूल के लिए अगर कोई कुर्बानी देता है तो वो ज़ाया नहीं होता है। तो माकान अली मुमिन, किसी मोमिन मर्द और किसी मोमिन औरत के लिए गुंजाइश नहीं है जब अल्लाह और उसका रसूल फैसला कर दे कि फिर उनकी च्वाइस चले। वहीं असिल्लाह और रसूल हो, जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा वो खुली गुमराही कर करेगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता करे। आखिर दावाना है Ha ha ha.